अस्सलाम वालेकुम जी। सागा 113। तो अक्सर लोगों के कबूतर एक साइड पे चुपचाप बैठे होते हैं, डिहाइड्रेशन का शिकार हो जाते हैं या फिर दाना ठीक से नहीं खाते, उनके मैदे में गर्मी होती है। तो सबका एक ही हाल है, आपने एक लीमू लेना है, 5 ml आपने लीमू का जूस लेना है और उसको 1 लीटर पानी में डाल देना है। सुबह सुबह आपने कबूतरों के आगे रख देना है। ये सारे बर्ड के लिए, चाहे मुर्गियाँ हैं, लव बर्ड हैं, हाई फ्लायर, लो फ्लायर, रेसर वगैरह, उनकी इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग होगी और उसके अलावा दाना भी भरपूर पेट खाएंगे।